बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी एक लघुचाप पुणी आउ एक लघुचाप यह सब जिले में प्रबल वर्षा येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग सेपटे बात्या आणिब बन्या अक्टोबर को बात्या भय एपटे बन्या विपद जानिबा संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने आमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करा सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु फिका पड़ी पारे पार्वण 30 तारिख बेलू उत्तर अंडमान सागर आउ एक घूर्णिबल सृष्टि बनाई आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर पूर्वानुमान कर यार प्रभाव में राज्य में अक्टोबर 1 तारिख वर्षार परिमाण बढ़िबा नहीं अनुमान कर आंचलिक पाणीपाग विभाग निर्देशिका मनोरमा महांती कहते तेज निर्देशिका अनुसार 1 तारिख में उत्तर संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर उपर लघुचाप सृष्टि होवार संभावना रही फल राज्य में प्रबल वर्षार संभावना रही अपरपक्षे केन्द्रीय बंगोपसागर सृष्टि होता अवपात अभ्यंतरीण और दक्षिण अभ्यंतरीण ओडिशा रे सक्रिय रही यह आसंता 24 घंटे दुर्बल हो स्पष्ट चिन्हित लघुचाप परिणत हो तेबे लघुचाप प्रभाव में आहरी 24 घंटा राज्य में प्रबल वर्षार संभावना रही सारा ओडिशा रे बिजुली घड़घड़ी नहीं येलो वार्निंग जारी होइछे तेबे आज सारा राज्यर किछि स्थान में हल्का मध्यम धरण वर्षा होगा रही बेले किछि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्कता सूचना जारी कर उपकूल ओडिशार बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम और गजपति जिला को प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर वर्षा समय पवन वेग 40 ରୁ 60 किलोमीटर रहिबार संभावना रही अक्टोबर 4 पर्यंत राज्य में वर्षा जारी रही बोली से कहते तेज पाखे आसुची अक्टोबर बढ़ुची बात्या भय एपटे बन्या आशंका प्रस्तुत रुह सतर जिलापाल मुख्यमंत्री निर्देश भारतीय पाणीपाग विभाग तथ्य अनुଯାयी सृष्टि होता लघुचाप प्रभाव में 3 जिला कोरापुट मालकानगिरी और कलाहांडी में विशेष प्रभावित होगा आशंका रही सेहीपरि 14 जिला यथा नवरंगपुर नुआपड़ा बलांगीर रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल नयगढ़ पुरी खोर्धा ढेंकानाल कटक जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा को सतर्क सूचना जारी कर उत्तर एवं केन्द्रीय बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप जनित वर्षार मुकाबला संपर्क में प्रभावित होगा 17 जिलार जिलापाल सहित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग माध्यम गतकाली मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी एक समीक्षा बैठक करते वर्षा को नजर रखी यह पूर्व प्रस्तुति संपर्क में प्रभावित होगा रही जिलार जिलापाल सहित मुख्यमंत्री आलोचना करते जिला और ब्लॉक स्तर में नियंत्रण कक्षगुड़िक 24 घंटा कार्य करने और यार तथ्यगुड़िक जपरी नियमित भाव प्रदान कर जिलापाल को निर्देश दि जाए सहित परिवर्तित परिस्थिति देखि आवश्यक पदक्षेप नेबाकू परामर्श देते लघुचाप जनित वर्षा एवं यही परिस्थितिर मुकाबला करने प्रस्तुत रहा मुख्यमंत्री निर्देश देते प्रबल वर्षा जो सहरांचल समेत विभिन्न स्थान में बन्या परिस्थिति सृष्टि हो पारे एपरि परिस्थितिर मुकाबला करने ड्रेनेज इंजीनियर एवं अधिकारी मानक सहायक कर्मचारी एवं जंत्रपाति सहित प्रस्तुत रहा आवश्यक यही समय जलबंदी सम्मुखीन होगा संभावना थिबा अंचल पानी निष्कासन पर सहरांचल स्थानीय संस्थागुड़िक पक्षर आगुआ व्यवस्था करने को मुख्यमंत्री निर्देश देते एसह दायित्व थिबा इंजीनियरिंग कर्मचारी माने नदी एवं केनाल बंधर दुर्बल स्थानगुड़िक उपर कड़ा नजर रखा जिलापाल को परामर्श देते तुरंत सहायता पर ओड्राफ एवं अग्निशम सेवा यूनिट गुड़िक पूर्ण प्रस्तुत विशेषकर तलिया अंचल किंबा जोठारे बन्या आशंका जहाँकि फ्लाश फ्लड रही एवं अन्य आवश्यक स्थान में यूनिट गुड़िक नियोजित करने निर्देश देते यह सहित पहाड़िया अंचल भूस्खलन संभावना थिबारु उक्त अंचल गुड़िक चिन्हट कर क्षेत्रीय कर्मचारी मानक प्रस्तुत रहा जिलापाल को कहुई विशेषकर मालकानगिरी जिले में अधिक सतर्कतामूलक पदक्षेप नेबाकू मुख्यमंत्री परामर्श देते विभिन्न अंचल में आवश्यक औषधपत्र साप कामुड़ा इंजेक्शन गोखाद्य और अन्य पशु खाद्य यथेष्ट परिमाण में महजूद रखा निर्देश दि जाए प्राकृतिक विपर्यय मुकाबला ओडिशार दक्षता रही जातीय स्तर में राज्य प्रशंसा अर्जन करेছে तेणु यह लगाण वर्षा जनित समस्यार ठीक भाव परिचालना हेबो बोली मुख्यमंत्री आशा व्यक्त करछन्ते एही समीक्षा बैठक में उपमुख्यमंत्री कनकवर्धन सिंहदेव राजस्व और विपर्यय परिचालना मंत्री सुरेश पुजारी मंत्री रविनारायण नायक एवं आभासी माध्यम मंत्री विभूतिभूषण जेना मंत्री गोकुलानंद मल्लिक
मुख्य शासन सचिव पुलिस महानिर्देशक गृह विभाग अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव अग्निशम गृहरक्षी और बेसामरिक प्रतिरक्षा महानिर्देशक शक्ति विभाग प्रमुख सचिव दक्षिणांचल राजस्व कमिशनर ब्रह्मपुर डीआईजी एवं वर्षा संभावना रही 17 जिलार जिलापाल एसपी भारतीय पाणीपाग विभाग निर्देशक एवं प्रमुख अधिकारी गण उपस्थित रही।